अरे तेरी दीदी कहाँ गई? मैं पानी पूरी लेके आई थी तुम लोगों के लिए। पता नहीं माँ दीदी कहाँ गई है, नहीं पता। ओ देखो माँ दीदी आ गई। आगे क्या? ओके चलो मिलके खाते हैं सब कोई। अच्छा तुम लोग खाते रहो, मैं 2 मिनट में आती हूँ। मम्मी 1 मिनट, मैं आपके लिए बढ़िया वाला पानी पूरी बना के देती हूँ। ओके ठीक है बना मेरे लिए। लीजिए। अरे दीदी बाथरूम में तो पानी नहीं आ रहा, तू हाथ कैसे धोई?